Greetings to people who know me but who don't. Hi, this is Dimanshi Diman and I'm a student. Well, आप लोग मुझे बताइए कि मेरा इंट्रोडक्शन आप लोगों को कैसा लगा। अगर आपको अच्छा लगा तो मैं यही इंट्रोडक्शन रखूँगा अपना हर वीडियो में, हर व्लॉग में। तो आज का है ये सेकंड व्लॉग। काफ़ी दिनों बाद मैं व्लॉग कर रहा हूँ। मेरा पहले मुझे ये कमेंट करके बताओ कि आपको मेरा फर्स्ट व्लॉग कैसा लगा। आई होप आप लोगों को मेरा फर्स्ट व्लॉग अच्छा लगा होगा। पहली बात तो सुबह के 10:30 बजे हैं। मैं अभी जस्ट 15 मिनट पहले उठा हूँ। मेरे को याद आया एकदम से कि मुझे आज राजपुरा जाना अपने कपड़े लेने के लिए। तो अभी मैं रेडी होने जा रहा हूँ। मैंने अपना खाना नहीं खाया, अभी खाना खाऊंगा और फिर मैं रेडी होऊंगा और फिर हम चलते हैं राजपुरा अपने कपड़े लेने के लिए। एक्चुअली यूनिवर्सिटी पूरे महीने के लिए ऑनलाइन होने वाली, बहुत सारा सामान वहाँ पे रखा हुआ उस दूसरे वाले घर में। तो मैं आज वहाँ से अपने सारा मतलब कपड़े वगैरह लेके आऊँगा। मैं सिर्फ एक हफ्ते के प्लान के लिए आया था यहाँ पे, बट मुझे 4 हफ्ते हो गए। 1 महीना ऑलरेडी हो चुका है और 4 हफ्ते और होंगे, मतलब 1 और महीना मुझे गुजारना है। तो यार लेट्स गेट रेडी एंड लेट्स गो। तो जी आई एम ऑल रेडी टू गो। तो मैं पहले आपको अपने गेटअप दिखा देता हूँ। So this is what I'm wearing. This is just a normal hoodie. That's my pant and these are my shoes. और यही कपड़े थे इस वक्त मेरे पास, मतलब बाहर पहनने के लिए। बाकी तो सारे कैजुअल्स ही लेकर आया था मैं। मेरा एक्चुअली प्लान था सिर्फ 1 हफ्ते रुकने का यहाँ पे। डॉक्यूमेंटेशन वर्क था मेरा, तो डॉक्यूमेंटेशन में 1 हफ्ता निकल गया। सेकंड हफ्ता मैंने कहा मेरा मन नहीं किया जाने का। ऑनलाइन एग्जाम्स थे, ऑनलाइन क्लासेस थी, तो मैंने ऑनलाइन लगा ली। फिर तीसरे हफ्ते में नोटिफिकेशंस कर दी, वो 3 हफ्ते हो गए। फिर 1 हफ्ता मैंने फिर यहीं पर निकाल दिया, तो 1 महीना हो ही गया ऑलरेडी। ये मेरा चौथा हफ्ता चल रहा है यहाँ पे। बाद में नोटिफिकेशन आया कि 1 महीने के लिए और ऑनलाइन है। तो मैंने सोचा यार अब इतने से कपड़ों में मैं कहाँ गुजारा करूँगा, तो मुझे अपने कपड़े लेकर ही आने चाहिए। तो इसलिए मैं कपड़े लेने जा रहा हूँ। तो मिलते हैं आपको किसी न किसी वाहन में। राजपुरा पहुंच चुका हूँ इस टाइम। आई एम स्टैंडिंग इन माई रूम। ये देखो, ये मेरा सारा सामान है। ये मेरे 3 अलमीरा में मेरा सामान वगैरह रखा है। दिस इज़ अ बैग और अभी मैं बैग में अपना सामान रखने वाला हूँ। मुझे मेरा ट्राइपॉड नहीं मिला। मैंने सोचा अपना सामान पैक करते हुए मैं अपनी टाइम लैप्स बनाऊंगा, बट चलो कोई नहीं, अब तो हो गया। अभी सारा घर हो चुका है खाली। मैंने अपना सारा सामान पैक कर लिया है और अभी मैं बस निकलने वाला हूँ वापस घर के लिए। देखते हैं, शायद यूनिवर्सिटी भी जाना पड़े किसी काम के कारण, बट यूनिवर्सिटी मेरा जाने का फिलहाल मन तो नहीं है, क्योंकि खास काम नहीं है। दैट वर्क कैन बी डन ऑनलाइन। अब निकलते हैं घर की तरफ और मिलते हैं जेसन पीटर से। हम आ चुके हैं वापस अपने होम टाउन। हमें अम्बाला कुछ काम था। एक्चुअली प्रिंटर खराब हो गया हमारा, वो प्रिंटर देने गए। उसके बाद हम राजपुर हो गए, वहाँ से सारा सामान समेट के फिर अम्बाला प्रिंटर लेने आए। और फिर मेरे को ध्यान आया यार मेरे को ना रिंग लाइट लेनी है, और अम्बाला मार्केट बहुत अच्छा है। मैंने डिसाइड नहीं किया था कि मैं रिंग लाइट लूंगा, बट मैंने डिसाइड किया था कि मैं रेट पूछ लेता हूँ, क्योंकि ऑनलाइन सस्ती महंगी दोनों है, बट आई डोंट नो अबाउट द क्वालिटी, व्हाट काइंड ऑफ क्वालिटी वुड दैट बी। देन आई थॉट दैट आई शुड फर्स्ट ऑफ ऑल चेक ऑफलाइन, दैट व्हाट इज द प्राइस ऑफलाइन, व्हाट काइंड ऑफ क्वालिटी इज दैट, बिकॉज आई नेवर हैव हैड रिंग लाइट बिफोर इंस्टेड ऑफ दिस वन। ये सिर्फ 10 इंचेस की रिंग लाइट है एंड दिस इज unusable, you know. I just use this thing of the ring light to hold my phone and to make the videos, but I've never used this light. So had a wish to have a 18 inches ring light, तो मैंने वो ली और ये दिखाता हूँ मैं आपको। Here is my ring light and I am going to unbox it right now. Here is my tripod. If you can see, here is my tripod. और फिर मैं मिलता हूँ आपको ring light के सामने। Hey guys, I'm so sorry you won't be able to see me in that ring light as of now, because that ring light is not getting fixed with the tripod that I already have. I'll have to buy a new tripod for that. So I am going to wait for my tripod to come and then I'm going to shoot some reels and videos. तब आप लोग मुझे देखना ring light में। तो the next video that you're going to see is something very different experience for me, because I have never tried a tractor before, but here was a tractor standing in my factory, so I thought that why not try it for first time. So I tried. So do enjoy the video. You said never let me go. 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 You said never let me go.
जी ट्रैक्टर चलाने के बाद मैं घर पे आ चुका था, मैंने अपना डिनर भी कर लिया है। आई डोंट थिंक आज का व्लॉग कुछ इंटरेस्टिंग बना होगा। गट फीलिंग्स कह रही हैं कि यार आज का व्लॉग इंटरेस्टिंग नहीं बना, बट आई डोंट नो आपको इंटरेस्टिंग लगा या नहीं लगा, बट आई होप आप लोगों ने इन्जॉय किया। देखो स्टार्टिंग ही है व्लॉगिंग की, तो धीरे धीरे सब बढ़ता जाएगा। आप लोग मुझे कमेंट्स में बताओगे कि मुझे क्या अच्छा करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और बस आप लोग कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई व्लॉग।